स्कूल बंद किया गया है बच्चों को लेकर के। आई डोंट थिंक कि उसमें कोई बहुत दिक्कत आनी होती है। जितने भी लोगों को आना है वो डेट ऑलरेडी फिक्स्ड है। ऐसी कोई अभी सूचना नहीं आ रहा है, इसलिए पानी का स्तर काफ़ी बढ़ा हुआ है और भागलपुर और कहलगाँव दोनों जहाँ पे हमारा है डेंजर लेवल से ऊपर गंगा बढ़ रही है। आज से कल रात से स्टैटिक है, गंगा स्थिर है। तो यदि कोई नया टेंडेंसी नहीं आता है तो गंगा इस बार रिसीव करनी चाहिए। बारिश को देखते हुए अभी कुछ भी कहा जाना संभव नहीं है। यदि जल ग्रहण क्षेत्र में और बारिश होती है तो मे बी राइज भी कर सकता है, लेकिन तत्काल गंगा कल रात को भागलपुर में स्थित रहेगी। जिले में गंगा नदी के जलस्तर में भी काफ़ी वृद्धि हुई है और इसके चलते फ्लड लाइक सिचुएशन है। इसके लिए प्रशासन पूरी तरह से तैयार है और डिफरेंट जगहों पर जो ब्लॉक प्रभावित हो रहे हैं, जो पंचायत प्रभावित हैं, उन पंचायतों में नाव परिचालित कराए जा रहे हैं। उन लोगों को चिन्हित किया गया है जो कि बाढ़ से प्रभावित हुए हैं और वैसे लोगों को जो भी आवश्यक सामग्रियाँ उपलब्ध कराई जानी हैं वो कराने का लगातार प्रयास जारी है। कुछ स्थानों पर रोड पर भी पानी ओवरटॉप किया है, जैसे NH80 पर संकिट्टा के पास रोड टॉप हुआ है, जिसके चलते वहाँ आवागमन को, यातायात को वहीं रोका गया है। इसी प्रकार शाहकुंड अकबर नगर पथ पर भी पानी ओवरटॉप किया है, वहाँ भी आज से परिचालन पर, भारी वाहनों के परिचालन पर रोक लगाई गई है। नवगछिया महादेवपुर घाट के दूसरे 7वें और 8वें किलोमीटर के पास फ्लैंक के दोनों तरफ पानी लगभग रोड के पास सट गया है। हालांकि वहाँ रोड की कोई दिक्कत नहीं है, यातायात चालू है। 35 बाबूपुर भाया बाखरपुर पथ पर जलस्तर पर वृद्धि हुई है और पानी उसके रोड के ऊपर 1 फीट से ऊपर बह रहा है, इसलिए वहाँ यातायात को रोक दिया गया है। इसी प्रकार शिवनारायणपुर खवासपुर रोड वाया टपुआ रोड 70-75 मीटर कटा है, वहाँ पर यातायात अवरुद्ध है। वहाँ आवश्यक कार्रवाई के लिए लोगों को भी आवश्यक निर्देश और आवश्यक सूचनाएं दी गई। इसके अतिरिक्त जो खंडिता के पास NH के बारे में आपको बताया गया और भागलपुर समेत कई ज़िलों में भारी से और अधिक भारी बारिश की संभावना मिनिस्ट्री ऑफ अर्थ साइंसेस, इंडिया मेट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट, भारत मौसम विज्ञान संस्थान के द्वारा बताया गया है। आज भी काफ़ी बारिश हो रही है और यही इससे ज़्यादा बारिश होने की संभावना कल व्यक्त की गई है। इसको देखते हुए एहतियातन तौर पर ज़िले के सभी निजी और सरकारी विद्यालयों का पठन पाठन कल स्थगित रखने का, बंद रखने का निर्देश दिया गया है। बाढ़ से प्रभावित जो भी लोग हैं, जहां भी राहत कैंप चल रहे हैं, शहर में भी 5 कैंप चल रहे हैं, इसके अतिरिक्त आज 8 कैंप और नए बढ़ रहे हैं। तो कुल इन सभी कैंप्स में रोशनी की पर्याप्त व्यवस्था, जो भोजन 2 टाइम भोजन, 1 टाइम नाश्ता, ये सब कराने का निर्देश दिया गया है। कल स्वयं भी मेरे द्वारा सभी जो राहत केंद्र चल रहे हैं उनका निरीक्षण किया गया है और निरीक्षण करके उसमें आवश्यक सुविधाएं उपलब्ध कराने का निर्देश दिया गया है। एक महाशय ड्योढ़ी में जो लोग रह रहे थे उनको वहीं के स्कूल में शिफ्ट कराया गया है। इसी प्रकार सबौर में भी पंचायत सरकार भवन में लोगों को शिफ्ट कराया गया है और अन्य जगहों पर राहत शिविर स्थापित करने के लिए निर्देशित किया गया है। सभी राहत कैंप्स में ICDS डिपार्टमेंट के माध्यम से आंगनबाड़ी केंद्र चलाए जा रहे हैं। सभी राहत केंद्रों में मेडिकल कैंप की व्यवस्था की गई है एवं पशु कैंप, पशु जहां पर ज़्यादा संख्या में है वहां पशु चारा देने के लिए निर्देशित किया गया है पशुपालन जिला पशुपालन पदाधिकारी को। शहरी क्षेत्र में जो भी हमारे राहत कैंप चल रहे हैं वहाँ पर नगर निगम के माध्यम से 2 टाइम सफाई करने के लिए निर्देशित किया गया है, जो कि शुरुआत भी हो गई है। वैसे स्थान जहाँ पर अस्थायी शौचालय अधिकांश जगहों पर बना दिए गए हैं, जहाँ नहीं बना है वहाँ पर मोबाइल टॉयलेट वैन PHED के पास भी है और नगर निगम के पास भी है, उनके माध्यम से संचालन कराया जा रहा है। ये सारी व्यवस्थाएं हैं। इसके बावजूद सभी लोगों से ये भी हम लोगों का अनुरोध है कि बारिश जो हो रही है या कल भी होने की संभावना है, उसके लिए एहतियातन तौर पर जो भी सामग्रियां वगैरह आवश्यक हैं वो ज़रूर अपने पास रख लें, क्योंकि कल इससे ज़्यादा बारिश होने की